हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे चैनल में। आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने वाले हैं ये रैपो कीबोर्ड का। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं रैपो MT700। तो ये मैकेनिकल कीबोर्ड है दोस्तों रैपो कंपनी की तरफ से। तो इस वीडियो में हम इसी की अनबॉक्सिंग और इसका रिव्यू करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो बॉक्स का ओवरव्यू देख लेते हैं। तो दोस्तों आपको बॉक्स के पीछे साइड यहाँ पे ये कीबोर्ड के कुछ की फीचर्स आपको दिए गए हैं, जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं। तो आप ये कीबोर्ड को जो है दोस्तों आप अपने पीसी, लैपटॉप, टैबलेट के, एंड्रॉइड स्मार्टफोन के लिए जो है दोस्तों यूज कर सकते हैं। आप ब्लूटूथ से भी इसको कनेक्ट कर सकते हैं और डायरेक्ट इसके लिए USB केबल भी दिया गया है। तो चलिए दोस्तों अभी बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों कीबोर्ड तो काफ़ी वजन लग रहा है, तो चलिए दोस्तों बॉक्स को ओपन कर लेते हैं इस तरीके से। ये देखिए बॉक्स ओपन हो गया है। तो अभी हम बॉक्स को साइड में रख लेते हैं। बॉक्स को साइड में रख लेने के बाद आपको इसके अंदर जो है दोस्तों यहाँ पे आपको कीबोर्ड देखने को मिल गया है। तो अभी कीबोर्ड के साइड में रख लेते हैं और बॉक्स के अंदर और क्या एक्सेसरीज है दोस्तों देख लेते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं बॉक्स के अंदर और एक बॉक्स दिया गया है दोस्तों, और उसके अंदर उसके बाद जो है दोस्तों कुछ यूज़र मैनुअल गाइड्स भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। और उसके बाद जो है दोस्तों बॉक्स के अंदर और कुछ आपको देखने को नहीं मिलेगा, जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं। आप अदर एक्सेसरीज की तरफ बढ़ते हैं। तो इसके अंदर आपको यहाँ पे एक USB केबल दिया गया है दोस्तों। इस USB केबल को हम अभी बाहर निकाल लेते हैं। यहाँ पे आपको USB केबल दिया गया है दोस्तों। आप इसको चार्ज भी कर सकते हैं दोस्तों आप अपने कीबोर्ड को, और डायरेक्ट इसको ब्लूटूथ से भी आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर अगर आप USB केबल से भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं, या आप अपने PC लैपटॉप को लगा सकते हैं, या आप अपने कीबोर्ड को लगा सकते हैं। तो जैसे यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों इसकी लेंथ काफ़ी बड़ी है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों अभी हम कीबोर्ड की तरफ बढ़ते हैं। ये देखिए दोस्तों इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है और कलर कॉम्बिनेशन है दोस्तों काफ़ी बढ़िया है। तो ये जो कीबोर्ड है दोस्तों काफ़ी हैवी वेट है और मैकेनिकल कीबोर्ड है दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं। और इसके जो बटन्स है दोस्तों काफ़ी प्रीमियम है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और इसकी जो कलर फिनिशिंग है वो काफ़ी बढ़िया है। ये एल्यूमिनियम है दोस्तों ये होगा इसका फ्रंट फेस। तो इसका बैक फेस देख लेते हैं हम इस तरीके से। और यहाँ पे आपको कुछ आपके कीबोर्ड के लिए स्टैंड दिए गए हैं। आप अपने टेबल पे इसको आप कनेक्ट कर पाएंगे। और यहाँ पे आपको दो पावर बटन दिए गए हैं ऑन ऑफ के, जैसे कि आप देख सकते हैं। आप USB से भी कनेक्ट कर सकते हैं, आप इसको ब्लूटूथ से भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसका जो अगर आप USB से कनेक्ट करना चाह रहे हैं तो आप यहाँ USB माइक्रो पोर्ट आपको दिया गया है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, और यहाँ पे इसके सपोर्ट के लिए कुछ स्टैंड्स भी दिए गए हैं इस तरीके से। तो पीछे की भी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। और यहाँ पे आप इसके जो कुछ इंडिकेटर्स भी आपको दिए गए हैं, जैसे कि नम लॉक है, कैप्स लॉक है, और अपनी बैटरी का है। अगर आप अपने ब्लूटूथ से कनेक्ट करना चाह रहे हैं तो वो भी यहाँ पे इंडिकेटर आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों ध्यान रखें, अगर आप अपने कीबोर्ड को आप अपने स्मार्टफोन या फिर कंप्यूटर लैपटॉप से कनेक्ट करना चाह रहे हैं, तो अगर ब्लूटूथ से कनेक्ट करना चाह रहे हैं तो आपको क्या करना है, आप आपके लैपटॉप से फंक्शन की भी प्रिंट स्क्रीन जो है दोस्तों एट ए टाइम एक साथ प्रेस करना है, तभी आप इसका जो ब्लूटूथ है दोस्तों इनेबल हो जाएगा। ये ध्यान रखिए। तो अभी हम फिलहाल के लिए दोस्तों ये कीबोर्ड को जो है दोस्तों आप हमारे लैपटॉप से कनेक्ट कर रहे हैं और इसका टेस्ट करके देखेंगे तो कैसा वर्क करता है। तो थोड़ी देर वेट कीजिए। तो चलिए दोस्तों हमारे कीबोर्ड को जो है दोस्तों अभी हमारे लैपटॉप से कनेक्ट करके देखेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं लैपटॉप रेडी कर रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों ये जो है दोस्तों आपको आपके कीबोर्ड को कनेक्ट करना है इस तरीके से। यहाँ पे आपको इसको कीबोर्ड को कनेक्ट करना है दोस्तों इस तरीके से। ये देखिए ये हो गया कनेक्ट। और इसका जो USB पोर्ट है दोस्तों आप अपने PC लैपटॉप को कनेक्ट कीजिए। अभी मैं कनेक्ट कर रहा हूँ, तो थोड़ी देर वेट कीजिए। यहाँ पे इसको कनेक्ट करना है। जैसे आप कनेक्ट करेंगे दोस्तों यहाँ पे आपको एक इंडिकेटर जो है दोस्तों शो करेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो दोस्तों आप अपने लैपटॉप को USB से कनेक्ट करने के बाद दोस्तों उसके बाद जो है दोस्तों आपका जो पावर बटन है पीछे के साइड यहाँ पे आपको टर्न ऑन करना है। ये भी टर्न ऑन करना है, और USB का जो पोर्ट है दोस्तों टर्न ऑन करना है। यहाँ पे आपको 2-3 ऑप्शंस दिए गए हैं। आपका USB पोर्ट भी जो है दोस्तों टर्न ऑन करना है, और ये भी टर्न ऑन करना है। तो अभी हम इसका टेस्ट करेंगे। अपना कीबोर्ड और लैपटॉप सेटअप कर लिया है। अभी हम कीबोर्ड का टेस्ट करेंगे कैसे परफॉर्म करता है। ये देखिए दोस्तों काफ़ी बढ़िया तरीके से वर्क कर रहा है। इसके जो की के जो साउंड है दोस्तों काफ़ी बढ़िया है। मैकेनिकल कीबोर्ड है दोस्तों, आप इसको हैवी वर्क के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों इसके जो की बटन है दोस्तों बहुत बढ़िया है। ये काफ़ी बढ़िया से रिस्पॉन्स कर रहा है और काफ़ी सॉफ्ट है। आप जब भी इस पर वर्क करेंगे आपको इंजॉय करने को मिल जाएगा। तो आपको मज़ा आएगा दोस्तों इस कीबोर्ड पे काम करके। ये देखिए काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। तो बस दोस्तों ज़्यादा कुछ है नहीं दोस्तों इस वीडियो में बताने के लिए। तो
ये रैपो की तरफ से मैकेनिकल कीबोर्ड है। अगर आपको वीडियो पसंद आ गई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इसी तरह के अनबॉक्सिंग और रिव्यू हम आपके लिए लेके आते रहते हैं डेली हिंदी में, बिल्कुल भी फ्री। तो प्लीज़ दोस्तों लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। अगर कमेंट में ज़रूर बताइएगा दोस्तों ये कीबोर्ड आपको कैसा लगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।